बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं कबाब बना रही हूँ, टिक्की चिकन और आलू के। और इसमें मैंने थोड़े से तेल भी डाला और ये जो है ना नादाना मैंने कोटा है, ये सब्ज़ मिर्च और ये अदरक और ये थोड़ा सी लहसुन, ये बेसन मैंने जो है पका करके 1 चम्मच ये प्याज मैंने अच्छी तरह पानी निकाल के और टमाटर से भी और ये सब्ज़ मिर्च और ये धनिया पुदीना और इसकी अच्छी तरह मैं और इसमें मसाले भी अभी डाल देती हूँ। दाढ़ा मिर्च आधा चम्मच और ये नमक 1 चम्मच, थोड़ा सी लाल मिर्च आधा चम्मच और जीरा आधा चम्मच, धनिया 1 चम्मच और थोड़ा से जवैन और ये गरम मसाला, छोटी सी जवैन जो थोड़ा से रख करके और चीज़ मैंने पहले से तैयार की है। क्या करें, मुझे जो है ना बनाने का तरीका नहीं आता है। अभी बहन आया है तो मैंने कहा बच्चे को चाहिए मेरे लिए वीडियो बना। ये हमारा कबाब मतलब है जो है ना आलू और चिकन। ये हमारा आलू टिक्की कबाब भी समझो, टिक्की भी समझो, इसमें चिकन और सारे मसाले मिलाए और बड़ी मज़े का है। और मेरी तरफ से अल्लाह हाफ़िज़ का टूट पड़ रहा है।